आपको डस्ट से एलर्जी है या मसाले वगैरह की स्मेल से आपको छींक आने लगती है, सुबह उठकर आपको जैसे ही आप सुबह बेड से हटते हैं तो छींकें आना शुरू हो जाती हैं, आंख से पानी और नाक से पानी जैसी समस्या होती है दोस्तों, तो आप पोथोस नाम का ये मदर टिंचर, जिसे इक्टोरस फोइटिडस के नाम से भी जाना जाता है, इस मदर टिंचर को थोड़े से गुनगुने पानी में 20 बूंद सुबह दोपहर शाम लेना शुरू करें। ये होम्योपैथिक दवा आपकी एलर्जिक राइनाइटिस या जनरलाइज्ड एलर्जी जो कि आपकी सांस से संबंधी है उसे ठीक करने के लिए बहुत अच्छी है। इस तरह की होम्योपैथिक टिप्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले या ऊपर दिए गए नंबर पर आप परामर्श ले सकते हैं।